किसी बेवकूफ ने इस सड़क पर ये अप्रत्याशित अदृश्य कंक्रीट के डिवाइडर्स बनवा दिए। पूरे रास्ते में कहीं कहीं ये डिवाइडर्स अचानक सामने आ जाते हैं। बारिश में या हाई बीम्स में ये पूरी तरह अदृश्य हो जाते हैं। इन डिवाइडर्स के साथ कई छोटे बड़े हादसे होने के बाद भी इन्हें अनदेखा किया जा रहा है। इनके बारे में कुछ भी नहीं किया जा रहा है। किस बात का इंतजार है? कोई स्कूटर या मोटरसाइकिल उस पर ठुकने का? एक तो पूरी सड़क पे साइनेजेस के साथ डिवाइडर्स लगवाओ, और अगर ये आपसे नहीं हो पा रहा तो ये कंक्रीट के ब्लॉक्स हटाओ और फ्लेक्सिबल प्लास्टिक के डिवाइडर्स लगाओ, जिससे जान को खतरा ना हो।